हेलो दोस्तों। मैं एक नई आवाज़ सीख चुका हूँ और वो परफेक्ट आती है क्या, सो चेक करते हैं। मैं आया हूँ मर्लिन ऐप में। सो दोस्तों, ये मर्लिन ऐप है, ये बर्ड का एक्सपर्ट होता है। इसको सुनाता हूँ जो मैं आवाज़ सीख चुका हूँ या सीख रहा हूँ वो। जैसे कि ग्रीन बीटर, अभी देखते हैं, चालू कर रहा हूँ। तो दोस्तों, मुझे कंफर्म हो गया है कि ये ग्रीन बीटर की आवाज़ परफेक्ट आ रही है। यहाँ पे कोई भी ग्रीन बीटर नहीं है, तो ये मेरी आवाज़ बताता है बिल्कुल जैसे कि मैंने निकाली। तो दोस्तों, और ये सिर्फ ग्रीन बीटर की आवाज़ नहीं है, तो मेरी बहुत सारी आवाज़ है जो मैंने निकाली है बर्ड्स की, वो कंफर्म कर देता है। सो इसके पीछे बहुत सारी मेहनत रहती है, जो इसके स्केल ऊपर नीचे जो साउंड की होती है वो मैं दिमाग में कन्वर्ट करता रहता हूँ। और ऐसे ही कोई आर्ट इजी नहीं होती है। और ये आवाज़ ये जो मैंने बनाया है बर्ड के साउंड, ये बहुत टिपिकल होता है। सो आप भी ट्राई करके देखिए, आपको आता है क्या, या मर्लिन कंफर्म करता है क्या आपकी आवाज़। आप भी वहाँ पे कंफर्म कर सकते हो, चेक कर सकते हो। बिल्कुल, ये वीडियो आपको पसंद आया ना, तो पूरे मन से आप लाइक कर दीजिए।